हेलो दोस्तों, ये आ गया है मेरा गोकी का वन मोर प्रोडक्ट जिसका मुझे इंतज़ार था। इसको समथिंग मैंने 4 डेज़ पहले ऑर्डर किया था। इसकी एक्सपेक्टेड डिलीवरी तो 14 डेज़ की होती है, पर ये ऑर्डर पहला ऐसा ऑर्डर है जो अभी जल्दी ऑर्डर डिलीवर कर दिया गया है तो इंडस्ट्री को इसे खोलने के लिए। तो जैसा कि इसमें बता रहा है कि ये प्राइस मेंशन है 240 रुपये, लेकिन मेरे इतने में नहीं पड़ा है। इसको गोकी द्वारा मंगवाया मैंने तो ओनली 60 रुपीज़ डिलीवरी चार्ज ही लगे हैं मैंने। ओरिजिनल रेट इसकी 240 रुपीज़ है मेंशन। तो देखते हैं कि क्या है। इसका लग तो मुझे कोई बॉक्स ही रहा है अंदर, जैसा कि इसे हाथ लगा के पता चल रहा है। और ये कुछ डिटेल्स है इसके पीछे, तो ऐसा कुछ और कोई नहीं, सिंपल से ये पैकिंग है। पैकिंग में कोई कमी नहीं है। देखते हैं देखिए अब प्रोडक्ट क्या है। तो चलो इसको ओपन करते हैं। इसको यहीं से फाड़ देते हैं, देखते हैं कहाँ है। तो ये टेप लग रही है, इसको टेप को हटाते हैं पहले सब। देखते हैं देखिए क्या है। इसको टेप हटाने में बहुत दिक्कत आ रही है। ये जाके निकल रहे हैं अंदर से। ये देख लीजिए बॉक्स ही निकले हैं। जैसा कि मैंने आपको बोला तो बॉक्स ही निकलेंगे इसमें से कुछ। चलो इसको एक बार निकाल के देख लेते हैं। एक और बॉक्स है, सेकेंड वाला। ये कुछ ऐसा है। तो ये देख सकते हैं आप, फायर एनर्जी ड्रिंक मिक्स। ये ऑरेंज वगैरह ड्रिंक से है तो आपकी सेहत के लिए होता है। ये लेमन ड्रिंक है। ड्रिंक्स तो अच्छी है। ये अगर ये आप मार्केट में रहने जाएंगे तो इसकी समथिंग प्राइस 240 के समथिंग ही पड़ेगी। 120 रुपये का एक पैकेट है। ये कंपनी की अलग चीज़ है, अपनी ब्रांड तो महंगे ही आते हैं। तो ये ऐसा है प्रोडक्ट अपना। ऑरेंज ड्रिंक। ठीक है दोस्तों, ओके। 2 बॉक्स स्मॉल। अब इसको ट्राई करना पड़ेगा अब कैसे क्या है वो। तो अब इसको मिक्स करके ड्रिंक करने के बाद ही पता चलेगा कि इसका रियल स्वाद कैसा है। वैसे ही मुझे इसमें कोई कमी तो लग नहीं रही है, क्योंकि 60 रुपये में आप गोकी के द्वारा और भी क्या लोगे आप। इसमें कोई ये है अपना बॉक्स। अब दोस्तों बता दो आपको कि गोकी ऐप डाउनलोड कीजिए और एंजॉय लीजिए। हेल्थ के लिए है कुछ तो और कोई कमी लग नहीं रही है। ठीक है प्रोडक्ट। इसके अलावा आप आपको बता दो कि मैं आप इसके अलावा और समथिंग और अदर प्रोडक्ट भी है, रिवॉर्ड है जिसको आप ऑर्डर कर सकते हैं। तो मेरे को तो कोई दिक्कत नहीं लगी है। ऐप तो ये अब तो ब्रांड हमेशा इसका अक्षय कुमार को बना दिया गया है, तो अब तो ये ऐप बिल्कुल काम आने वाला है आगे फ्यूचर में। तो डाउनलोड गोकी ऐप एंड सपोर्ट। ओके, तो चैनल को लाइक, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। ओके बाय, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।